Hello everyone, welcome back to the online classes. Today in this lesson I'll continue the exercise 9.1 in which first two questions I have explained in the last video. I'm starting from the question number third. So the state and this chapter is completely based on the area of parallelogram and a triangle and the relation between the areas of parallelogram and triangle. About the basic introduction in which we studied about that how a parallelogram is related with a triangle. So in which I told you that area of a triangle is always half of the area of a parallelogram. One theorem was this, and second theorem was if the two parallelograms are formed on same base and lie between same parallel lines, then their areas will be equal to each other. तो अपन ने ये दो थ्योरम पढ़ी थी. एक तो ये था कि दो पैरेललोग्राम हैं, एक सेम बेस पे बन रहे हैं और सेम पैरेलल लाइंस के बीच में एग्जिस्ट करते हैं, तो दोनों का जो एरिया है वो क्या होगा, सेम होगा. और सेकंड अपन ने ये स्टेटमेंट लिया था कि कोई पैरेललोग्राम है और उसी के ऊपर कोई ट्राइंगल बन रहा है सेम बेस और बिटवीन द सेम पैरेलल लाइंस, तो जो ट्राइंगल का जो एरिया होगा वो पैरेललोग्राम के एरिया के हाफ होगा. ये अपन ने क्लियर किया था. अब देखो जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है कुछ इस टाइप से है. एबीसीडी ए पैरेललोग्राम, एबीसीडी ए पैरेललोग्राम स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग चल रहा हूँ मैं. हाँ हो सकता है थोड़ा सा मैं लैंग्वेज चेंज कर लेता हूँ. एबीसीडी ए पैरेललोग्राम इन विच, एबीसीडी ए पैरेललोग्राम इन विच P and Q are any two points. P lies on CD, कहीं पर भी, ठीक है, and Q lies on AD. What is the given thing? Given that in parallelogram ABCD P and Q lie on sides, P lie कर रहा है CD पे and Q lie on AD respectively. ये हमें given statement है. अब हमें prove क्या करना है, to prove. टू प्रूव देखो ऐसे कोई ट्राइंगल भी बनाने हैं फिर बाद में इनको ज्वाइन करवाते हुए, जिससे हमें प्रूव करना है एरिया ऑफ ट्राइंगल ए पी बी इज इक्वल्स टू एरिया ऑफ ट्राइंगल बी क्यू सी. हमें ये प्रूव करना है, ठीक है. सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल स्टेटमेंट है और ज़्यादा डिफिकल्टीज में नहीं होंगी और क्वेश्चन में ऐसा कोई भी वर्ड नहीं है जो आपको कन्फ्यूज करता हो. अब बात करते हैं प्रूफ की. हाउ विल वी प्रूव इट. देखो सबसे पहले हमें एक बात पता, वी नो दैट if a triangle and a parallelogram lie on a same base and between same parallel lines, then area, लिख देता हूँ देखो, if a triangle and a parallelogram lie on same base and between same parallel lines, then area of triangle जो भी triangle बनेगा is equals to half of area of पैरेललोग्राम. समझ में आई बात यहां तक? ये मैंने एक्सप्लेन कर रखा है ऑलरेडी. देखो एरिया ऑफ ट्राइंगल, देयरफॉर वी कैन से दैट
ट्रायंगल ए पी बी लाई ऑन बेस ए बी एंड ए बी इज ऑल्सो द साइड ऑफ पैरेललोग्राम ए बी सी डी. सो ए बी विल सेम बेस फॉर दिस ट्रायंगल एंड फॉर द पैरेललोग्राम ऑल्सो. And both these structures, this parallelogram and this triangle, lie between same these both the parallel lines between AB and CD. It means area of triangle APB is equals to half of area of parallelogram. या फिर यू लिख देता हूँ area of ABCD. Let's suppose this is the equation number first. Again, check this structure from the another way. BQC is second triangle which has BC as base and ABCD is a parallelogram in which we can consider BC as base. Then both the structures, they have same base as BC and they lie between same parallel lines AD and BC. So therefore, again area of triangle BQC is equals to half of area of ABCD. Clear है यहाँ तक? अब देखो, equation first and second both are representing the same value in the RHS. It means this part and this part both are equal. So RHS are equal, then left side LHS will be also equal to each other. Hence we can say that from equation first and second, what we can say? We can say that area of triangle APB is equals to area of triangle BQC. That's we have to prove. तो ये अपना स्टेटमेंट था. स्टेटमेंट ये था ए बी सी डी इज ए पैरेललोग्राम इन विच पी एंड क्यू आर एनी टू पॉइंट्स विल लाई ऑन साइड सी डी एंड ए डी रेस्पेक्टिवली. देन प्रूव दैट एरिया ऑफ ट्राइंगल ए पी बी इज इक्वल्स टू एरिया ऑफ ट्राइंगल बी क्यू सी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी मेंशन हियर व्हाट इज द गिवन थिंग्स एंड आफ्टर इट व्हाट इज द रिक्वायर्ड वैल्यू और व्हाट वी हैव टू प्रूव. एंड आफ्टर दिस वी प्रूव्ड the required statement, and in this way I use this one is the theorem as I told you, and I have explained also the proof of this theorem also. तो ये मैंने explain किया हुआ है, इसके पीछे जो reason था वो भी है, और उस theorem की help से अपन ये statement को verify किया. यहाँ पे same statement यहाँ पे verify हो रहा है. फिर दोनों में एक चीज़ common है जो कि इनका RHS part है, और RHS part में जो भी area equal आ रहा है तो LHS का भी area क्या होगा, equal होगा, और यही हमें prove करना था. I hope so you understood. So pause the video and note it down. I'm starting the next question, question number fourth. Okay student, the next question, question number fourth. Statement of this question is, first of all I'm drawing the structure according to the given question. मैं draw कर लेता हूँ फिर बाद में explain कर देता हूँ कि question क्या दे रखा है. आप अपनी book में से check करें क्या question है. ए बी सी डी इज ए parallelogram. ए बी सी डी इज ए parallelogram इन विच पी इज अ पॉइंट विच एग्जिस्ट इन द इंटीरियर ऑफ ए बी सी डी. अब वो तो लैंग्वेज में थोड़ी ऊपर नीचे हो सकती है, या फिर ऐसे हो सकता है पी इज एन इंटीरियर पॉइंट ऑफ ए पैरेललोग्राम ए बी सी डी, ऐसे दे रखा है और इनको ज्वाइन करवा रखा है. ठीक है, देन प्रूव दैट हमें क्या प्रूव करना है, तो गिवन मेंशन कर लेते हैं. गिवन दैट पी इज एनी इंटीरियर पॉइंट पॉइंट ऑफ अ पैरेललोग्राम या फिर इन ए पैरेललोग्राम ए बी सी डी. बात समझ में आई? ये हमें स्टेटमेंट क्लियर दे रखा है बुक में, आप चेक कर सकते हैं. अपडेट हमें प्रूव क्या करना है, टू प्रूव दो स्टेटमेंट जो हमें वन बाय वन प्रूव करने हैं. फर्स्ट क्या, एरिया ऑफ ए पी बी, एरिया ऑफ नीचे लिख देता हूँ देखो, फर्स्ट एरिया ऑफ ट्राइंगल ए पी बी
plus area of triangle PBC is equals to half of area of ABCD. बात समझ में आई? सेकेंड जो है वो हमें प्रूव करना है, एरिया ऑफ ट्राइंगल एपीडी प्लस एरिया ऑफ ट्राइंगल पीबीसी, नहीं पीबीसी नहीं होगा, ये गलत कर, ये पीसीडी है. पीबीसी इज इक्वल्स टू एरिया ऑफ ट्राइंगल एपीबी प्लस एरिया ऑफ ट्राइंगल पीसीडी, ये हमें प्रूव करना है. ठीक है, तो चलिए करते हैं वन बाय वन. देखो यहां से फर्स्ट हमें प्रूव करना है एपीबी प्लस पीसीडी, इन दोनों का सम कंप्लीट जो एंटायर पैरेललोग्राम है उसके एरिया के हाफ होना चाहिए. सेकंड स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हमें इन दोनों का एरिया इन दोनों के एरियाज के इक्वल प्रूव करना है. इसमें एक छोटी सी कंस्ट्रक्शन होगी, ड्रॉ ए लाइन, ड्रॉ ए लाइन through the point through point P and parallel to ये parallel है parallel to AB. AB मान लो या फिर CD मान लो, दोनों के केस में सेम ही वैल्यू होगी. तो ये मैंने कोई parallel line draw कर दी, ड्रो ए लाइन, और इस लाइन को मैं पी क्यू तो अक्स वाई से डिनोट कर लेता हूँ. ठीक है, ड्रो ए लाइन अक्स वाई, वैसे ये बुक में हिंट दे रखा है, लेकिन ये भी नहीं भी दिया होगा तो भी आपको ऐसे कंस्ट्रक्शन करनी होगी. ठीक है, यहाँ तक बात है. अब हमें इसके प्रूफ की बात करनी है, इसका प्रूफ कैसे होगा. देखो प्रूफ इसका बहुत स्मूथ है, ईजी भी रहेगा. चलो, और फर्स्ट के लिए और सेकंड एक और कंस्ट्रक्शन कर लेता हूँ मैं, क्योंकि ये कंस्ट्रक्शन रहेगी इसके लिए, इसके लिए भी कंस्ट्रक्शन चाहिएगी. ड्रॉ ए लाइन एक्स वाई, दोनों को सेम ही कर देता हूँ. एक्स वाई, एक तो यू वी ले लेता हूँ और एक एक्स वाई ले लेता हूँ. यू वी एंड एक्स वाई थ्रू द पॉइंट पी विच आर पैरेलल टू ए बी एंड ए बी एंड ए डी, ऐसे कर लेता हूँ. ठीक है, देखो अब ध्यान से समझाता हूँ. ड्रो लाइन्स यू वी, यू वी पैरेलल होगी ए बी के, तो ए बी के जो पैरेलल है वो यू वी है. ठीक है यहाँ तक. एंड एक्स वाई विच इज पैरेलल टू ए डी, ए डी की जो पैरेलल है वो एक्स वाई, ये पॉइंट बी है, ये आपकी लाइन मान लेते हैं, ये एक्स वाई है, एक्स एंड वाई. आई होप सो यू अंडरस्टैंडिंग. चलिए आप देखो स्टेप बाय स्टेप, पहले फर्स्ट स्टेटमेंट को हमें प्रूव करना है. ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग अपन बात करते हैं प्रूफ. एक थ्योरम मैंने रिसेंटली एक्सप्लेन किया था कि ये इसके पैरेलल है, ये इसके पैरेलल है, तो मैं यहां से ये बोल रहा हूं यू वी सी डी हियर अकॉर्डिंग टू द स्ट्रक्चर यू वी सी डी एंड यू वी सी डी एंड यू वी बी ए, यू वी बी ए आर पैरेललोग्राम्स. बात समझ में आई यहां तक? यू वी सी डी एंड यू वी बी ए आर पैरेललोग्राम्स. चलिए अब बात करते हैं, ये पैरेललोग्राम है तो ये सी डी जो है वो इस ट्राइंगल का बेस है और पैरेललोग्राम का भी बेस है ये यू वी सी डी का. वी नो दैट डी सी इज अ कॉमन बेस, कॉमन या फिर सेम जो भी आप यूज लेना चाहो वर्ड, कॉमन बेस फॉर ट्राइंगल ए, कौन सा ट्राइंगल, पीसीडी है ना, पीसीडी एंड पैरेललोग्राम
यूवीसीडी, दोनों के लिए सेम बेस है, तो क्या होगा एरिया ऑफ ट्राइंगल, एरिया ऑफ ट्राइंगल पीसीडी इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ एरिया ऑफ पैरेललोग्राम यूवीसीडी। बात समझ में आ गई, एरिया ऑफ पी सी डी इज हाफ ऑफ एरिया ऑफ यू वी सी डी, लेट सपोज इट इज द इक्वेशन नंबर फर्स्ट। सिमिलरली मैं अब ऊपर वाले की बात कर लो, देखो एरिया ऑफ ए पी बी ये इसका हाफ हो जाएगा, एरिया ऑफ ट्राइंगल ए पी बी इज हाफ ऑफ एरिया ऑफ यू वी बी ए, यू वी बी इट इज द इक्वेशन नंबर फर्स्ट। दोनों को ऐड कर दो, ऐड क्योंकि हमें ऐड करना है यहाँ से, ऑन एडिंग इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकेंड हमारा रिजल्ट क्या बनेगा, एरिया ऑफ ट्राइंगल पी सी डी प्लस एरिया ऑफ ट्राइंगल ए पी बी इज इक्वल्स टू हाफ कॉमन ले लूँ मैं दोनों से, हाफ कॉमन लिया तो ये थोड़ा नीचे लिख देता हूँ, हाफ ऑफ ये बचेगा एरिया ऑफ यू वी सी डी प्लस एरिया ऑफ यू वी बी ए, यू वी बी ए। अब देखो लेफ्ट साइड एज इट इज रहने दो, एरिया ऑफ ट्राइंगल पी सी डी प्लस एरिया ऑफ ट्राइंगल ए पी बी इज इक्वल्स टू हाफ एज इट इज इनटू नीचे वाले पोर्शन और ऊपर वाले पोर्शन को ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, एरिया ऑफ ए बी सी डी, क्योंकि ये अब इंटायर स्ट्रक्चर बन जाएगी अपनी, हैंस प्रूव, जो कि हमें प्रूव करना था, फर्स्ट पार्ट वी हैव प्रूव। नाउ आई एम ट्राइंग टू सॉल्व द नेक्स्ट सेकेंड पार्ट ऑफ द सेम क्वेश्चन। तो सेकेंड पार्ट के लिए देखो ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी, मैं इसको एज इट इज रख रहा हूँ, ये रेज कर रहा हूँ आप कॉपी कर लेना, प्रूफ में सेकेंड पार्ट, और इसको इक्वेशन नंबर थर्ड बोल देता हूं क्योंकि फर्स्ट सेकंड अपन ने रिसेंटली यूज लिया था, दिस इज द सेकंड पार्ट। देखो अगेन एक बार थ्योरम यूज लेने के बाद देयर इज नो नेसेसिटी दैट यू हैव टू यूज द सेम राइट द सेम कॉन्सेप्ट अगेन एंड अगेन इन द सेम क्वेश्चन, हम एक बार लिखने के बाद वही स्टेटमेंट की हेल्प से सभी जितने भी उसके सिमिलर जो कॉन्सेप्ट हैं सभी को अपन अप्लाई कर सकते हैं। तो अब देखो यहाँ से एरिया ऑफ ए पी डी, ध्यान देना, एरिया ऑफ ट्राइंगल ए पी डी इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ एरिया ऑफ ए अक्स वाई डी, ए अक्स वाई डी, ए अक्स वाई डी, एंड लेट सपोज दिस इज द इक्वेशन नंबर फोर्थ, एंड इधर से आ जाओ एरिया ऑफ पी बी सी, एरिया ऑफ ट्राइंगल पी बी सी इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ एरिया ऑफ किसका एरिया, अक्स बी सी वाई, अक्स बी सी वाई, इक्वेशन नंबर फिफ्थ, अक्स बी सी वाई समझ गए होंगे आप क्योंकि ये ट्राइंगल बन रहा है वो इसमें बन रहा है अक्स बी सी वाई, ऑन एडिंग इक्वेशन फोर्थ एंड फिफ्थ, फोर्थ प्लस फिफ्थ, तो ये लेफ्ट साइड तो ये बनी, एरिया ऑफ ट्राइंगल ए पी डी प्लस एरिया ऑफ ट्राइंगल पी बी सी इज इक्वल्स टू हाफ कॉमन लिया यहाँ से, क्या बचा आपके पास, एरिया ऑफ ए अक्स वाई डी प्लस एरिया ऑफ अक्स बी सी वाई, लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों को ऐड करेंगे तो कंप्लीट पैरेललोग्राम अपने को मिल जाता है जो कि है ए बी सी डी। सो एरिया ऑफ ट्राइंगल ए पी डी प्लस एरिया ऑफ ट्राइंगल पी बी सी इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ एरिया ऑफ पैरेललोग्राम ए बी सी डी, लेट सपोज दिस इज द इक्वेशन नंबर सिक्स्थ। अब देखो सिक्स्थ इक्वेशन और थर्ड इक्वेशन में आर एच एस पार्ट इक्वल है, फ्रॉम इक्वेशन थर्ड एंड सिक्स्थ RHS part are equal, then LHS must be equal to each other. तो मैं ये लिख सकता हूँ area of triangle PCD plus area of triangle APB is equals to area of triangle APD APD
प्लस एरिया ऑफ ट्रायंगल कौन सा पीबीसी सही है ना पीबीसी। हेंस हमें सेकंड पार्ट ये प्रूव करना था एरिया ऑफ ट्रायंगल एपीडी एपीडी ये रहा प्लस पीबीसी पीबीसी यहाँ से और ये वाला पार्ट ये रहा दोनों क्या हो गए एक दूसरे के इक्वल हो गए। ओके स्टूडेंट सो दिस इज द कंप्लीट सॉल्यूशन ऑफ द क्वेश्चन नंबर फोर्थ। परहैप्स सॉल्यूशन इज लेंथी बट प्रोसेस ऑफ बोथ द क्वेश्चंस इज वेरी इजी सो यू कैन चेक एंड नोट इट डाउन। ओके स्टूडेंट्स नाउ आई एम स्टार्टिंग द नेक्स्ट एंड दिस इज द सेकंड लास्ट क्वेश्चन ऑफ द एक्सरसाइज 9.1। दिस इज द क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। देखो पहले स्ट्रक्चर ड्रॉ करता हूँ फिर बाद में मैं एक्सप्लेन करूंगा कि हमें क्या क्या दे रखा है। द गिवन स्ट्रक्चर इज लाइक दिस। दिस इज अ पी क्यू आर एस एंड इट इज ए एंड बी एंड हियर इज एनी पॉइंट एक्स एंड द एक्स इज जॉइंड विद ए एंड एस। This is the given structure. और हमें क्या प्रूव करना है वॉट वी हैव टू प्रूव फर्स्ट ऑफ ऑल गिवन दैट पी क्यू आर एस क्वेश्चन क्या है पी क्यू आर एस एंड ए बी आर एस आर टू पैरेललोग्राम्स इन विच एक्स इज एनी पॉइंट लाइज ऑन साइड बी आर देन प्रूव दैट एरिया ऑफ पी क्यू आर एस इज इक्वल टू एरिया ऑफ ए बी आर एस। First part is this and second part is prove that area of AXS is equals to area of half of area of PQRS. बस इतना सा प्रूव करना है ना। So let's start. First of all given that PQRS and PQRS and PABRS ABRS are two parallelograms. X is a point lies on किस पे BR ये BR पे लाई कर रहा है तो ये हमें गिवन वैल्यूज होगी PQRS एंड ABRS आर टू पैरेललोग्राम्स एंड X इज अ पॉइंट विच एग्जिस्ट ऑन द साइड BR। हमें प्रूव क्या करना टू प्रूव व्हाट वी हैव टू प्रूव एरिया ऑफ PQRS area of PQRS is equals to area of ABRS AB first thing is this second हमें प्रूव करना है area of triangle AXS AXS book के according ये AXS भी हो सकता है is equals to half of area of PQRS है ना ये हमें प्रूव करना है। तो चलिए बात करते हैं इनके प्रूफ के कंस्ट्रक्शन की कोई ज़रूरत नहीं होगी यहाँ पे ये डायरेक्टली हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे ट्रायंगल बेसिकली बन रहे हैं और पैरेलल लाइंस के बीच में एग्जिस्ट भी कर रहे हैं। फर्स्ट में देखो वी नो दैट हियर ए बी सी डी यानी पी क्यू आर एस एंड ए बी आर एस लाई ऑन सेम बेस लाई ऑन सेम बेस एंड बिटवीन सेम पैरेलल लाइंस आगे होगी बात समझ में। देखो पी क्यू आर एस के लिए बेस है एस आर और ए बी आर एस के लिए भी बेस एस बेस होगा एस आर और दोनों इन दोनों पैरेलल लाइंस के बीच में लाई कर रहे हैं देयरफॉर एरिया ऑफ ए पी क्यू आर एस इज इक्वल्स टू एरिया ऑफ ए बी आर एस यदि सेम पैरेलल लाइंस के बीच में लाई करेंगे और सेम बेस पे होंगे तो दोनों का एरिया क्या होगा इक्वल होगा और यही अपन ने इसकी बेसिक थ्योरम में डिस्कस किया था। अब देखो नेक्स्ट की बात करते हैं तो नेक्स्ट में हमें ट्रायंगल चाहिए तो ट्रायंगल का रिलेशन बनाते हैं
अब देखो एरिया ऑफ ट्राइंगल ए एक्सस एंड अब सेकेंड पार्ट की बात कर रहा हूँ हियर ट्राइंगल ए एक्सएस ट्राइंगल ए एक्स एस एंड पैरेललोग्राम ए बी आर एस ध्यान से देखना ए बी आर एस लाई ऑन सेम बेस ये देखो नेक्स्ट थ्योरम इसलिए वापस से लिख रहा हूँ सेम बेस एंड बिटवीन सेम पैरेलल लाइंस सेम पैरेलल लाइंस एंड बिटवीन सेम पैरेलल लाइंस तो इन दोनों का जो इसका जो एरिया होगा देयरफॉर एरिया ऑफ ट्राइंगल ए एक्स एस इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ एरिया ऑफ ट्राइंगल ए बी आर एस लिख सकता हूं मैं इसको है ना ट्राइंगल का एरिया क्या होगा पैरेललोग्राम का एरिया क्या हाफ होगा तो अब ये यहां से देखो क्वेश्चन नंबर इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकेंड को मिक्स कर रहा हूं तो ये तो हमें सेकेंड पार्ट में चाहिए ए एक्स एस हाफ भी चाहिए है और ये किसके इक्वल है ए बी आर एस ए बी आर एस इज इक्वल टू एरिया ऑफ पी क्यू आर एस हेंस टू तो ये आपका सोल्यूशन हो गया क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का क्वेश्चन सिंपल था ए बी पी क्यू आर एस एंड ए बी आर एस आर टू पैरेललोग्राम्स इन विच एक्स इज एनी पॉइंट ऑन बी आर देन प्रूव दैट दिस इक्वल्स टू दिस एंड एरिया ऑफ ए एक्सएस इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ एरिया ऑफ पी क्यू आर एस मैंने फर्स्ट प्रूव किया है फर्स्ट में मैंने ये स्टेटमेंट यूज में लिया है कि ये जो पैरेललोग्राम है और ये जो सेकंड वाला जो पैरेललोग्राम है दोनों के लिए एस आर एक कॉमन बेस हो जाता है और ये पी बी पी बी एंड एस आर दोनों के लिए सेम पैरेलल लाइंस हो जाती हैं जिसकी वजह से अपन बोल सकते हैं कि दोनों का एरिया क्या होगा इक्वल होगा ठीक है तो मैंने ये स्टेटमेंट में लिखा एरिया ऑफ पी क्यू आर एस विल बी इक्वल टू एरिया ऑफ ए बी आर एस सेकेंड स्टेटमेंट में मैंने लिया है हियर ए एक्सेस दिस ट्राइंगल एंड दिस पैरेललोग्राम ए बी आर एस दे बोथ हैव द सेम बेस एज विच इज एस ए एस एंड एग्जिस्ट बिटवीन द सेम पैरेलल लाइंस therefore area of this triangle will be half of the area of the parallelogram ABRS area of triangle AXS is equals to half of the area of the parallelogram ABRS I compared both of the equations and substitute area of ABRS with the area of PQRS तो मैंने यहाँ पे PQRS apply किया है और ज़्यादा कुछ special नहीं किया और अपना जो statement था वो हमें मिल गया क्लियर स्टूडेंट अब देखो एक क्वेश्चन बचता क्वेश्चन नंबर सिक्स वो क्वेश्चन आप खुद से सिंप्लीफाई करने की कोशिश करें वो लिंग्विस्ट टाइप क्वेश्चन है हो जाएगा इजी है मैंने भी ट्राई किया था कि बहुत ज़्यादा इजी इसलिए मैंने वो आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ आई होप सो यू अंडरस्टूड सपोज द वीडियो आर नोटेड डाउन एंड एंजॉय योर ऑनलाइन क्लासेस